पार्टी करूँ या पापा के साथ घूमने जाऊँ, कंफ्यूज हो रही हूँ। तो मेन पॉइंट पे आते हैं, पार्टी या ट्रिप। सो देखो वहां पे मेरे को देखने को मिलेगा मिल्की वे एंड लाइक सनराइज एंड ऑल। दिल्ली के पोल्यूशन से भी थोड़ा सा एक्सक्यूज मी ब्रो, हेलो, दूर, दैट टाइप ऑफ। एंड ऑक्सीजन भी मिलेगी, बर्फ में खेलने को मिलेगा, बूट्स भी मिल रहे हैं बर्फ वाले। मम्मी ऐसे पार्टी करने नहीं देगी शायद। उनका मूड हुआ, जा बेटा जी ले अपनी जिंदगी, और अगर उनका मूड नहीं हुआ, यहाँ बैठ के चुपचाप पढ़ ले। 24 घंटे ये करती रहती है, वो करती रहती है, कभी कैमरा उठा के यहाँ चल देगी, कभी कैमरा उठा के वहाँ चल देगी। मेरे सारे दोस्त बिजी हैं, कोई किसी की एग्जाम, ये वो फलाना ढिमकाना। एंड लाइक अगर इनके साथ पार्टी करा, ये लाइक कंट्री भी नहीं इनकी हो पाएगी अच्छे से। हम है 500 रुपए वाले। पहले सच्चाई निकल रही थी। हम है 500 रुपए वाले, यानी सोचो एक पनौती बीच में क्यों ना आए। मतलब अगर ऐसा डेस्टिनी को दिख रहा है ना कि मैं 3-4 दिन ओके अच्छे से जी, क्यों अच्छा से जी रही है, इसे दो वो ट्रॉमा। इसकी लाइफ में परेशानी कैसी, एक घंटा बिना परेशानी के, मतलब किसी इसे कोई प्रॉब्लम ही नहीं मिल रही है इसकी लाइफ में। इसे 1 घंटा हो गया बिना प्रॉब्लम के। मेरी लाइफ मुझसे यही कहती है, इतनी खुश कैसे है ये, इसे दो कुछ ना कुछ। स्कूल में कांड करा है, प्रिंसिपल मैम ने देख लिया, ये करा है वो हो गया, ये करा है वो हो गया। ऐसे ट्रॉमे मेरे को मिलते रहते हैं। बच मेरा यसू यसू, मेरा यसू यसू। अच्छा ठीक है, देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ऐसे ही पोलियो की खुराक न लेने से पोलियो आपके बच्चे को पकड़ सकता है। कंट्रोल अन्य कंट्रोल। बट जो मेन चीज बीच में आ रही थी वो थी, स्कूल की ड्रेस पहनी है मैंने, एंड यू नो व्हाट, EXAM, दुनिया की सबसे बड़ी प्रॉब्लम हर एक स्टूडेंट, हर एक कॉलेजर की, एग्जाम्स। होली के 1 दिन बाद एग्जाम है, कोई होली खेलने ही नहीं आ रहा। दिवाली के 1 दिन पहले, दिवाली के 1 दिन बाद पेपर है। क्यों? हम स्टूडेंट्स के साथ ही इतना क्यों होता है, मतलब लाइक कोई बात। मेरा पेपर 26 को है, आज 24 है, 25, आज क्रिसमस ईव है, मतलब कल क्रिसमस है। क्रिसमस के 1 दिन बाद मेरा एग्जाम है। क्यों? भगवान ने बोला इसे कोई परेशानी क्यों नहीं मिल रही। आज मैं खुश थी, मेरे को ये प्रॉब्लम मिल गई। होता रहता है मेरे साथ ऐसे, मेरे को अब आदत पड़ गई है। तो मेरा एग्जाम है 26 को, वो भी संस्कृत का। संस्कृत ठीक है, चलो सब्जेक्ट है। और एक तो हमने अपने संस्कृत वाले सर का एक नाम रख रखा है, मोनू चाचा। उनके एक्चुअली यहाँ पे बहुत बड़ा तिल है। हमारी क्लास के सबसे टॉप बैक बेंचर, उसके चाचा के यहाँ पे एक तिल है, यहाँ पे सेम उनकी तरह ही, मोनू चाचा। मैं भी बैक बेंचर्स में से ही आती हूँ। मोनू चाचा के सब्जेक्ट का भी टेस्ट है। अबे यार भाई, लिटरली पीटीएम से 1 दिन पहले मेरा कोई काम कंप्लीट नहीं था। मैम कह रही, एक तो होता है ना ब्लैकमेलिंग करती है टीचर्स। पीटीएम आई, अब तुम्हारे पापा को बताऊंगी कि तुम पढ़ते नहीं हो, तुम्हारी कोई कॉपी कंप्लीट नहीं है, तुम्हारा कुछ कंप्लीट नहीं है, तुम्हारा कुछ कंप्लीट नहीं है, यहाँ वहाँ लड़ाई करते फिरते हो। भाई ये तो खुल्लम खुल्ला ब्लैकमेलिंग हो रही है। ब्लैकमेलिंग ऐसा तो मैंने भी अपनी क्लास टीचर की मम्मी को वो खाते हुए देखा था मैंने, गोलगप्पे। मैंने कुछ कहा नहीं ना, मैं भी कर सकती थी, बट आई वॉज अ गुड स्टूडेंट, मैंने कुछ नहीं कहा। नाइस स्टूडेंट गाइज, मार्क्स अच्छे मिलते हैं। तो मेरा 26 को एग्जाम है। मेरे को पूछना पड़ेगा कि लंच से पहले एग्जाम है या लंच के बाद। 3 पीरियड का एग्जाम होता है हमारा टोटल। मेरे साथ ही ऐसा जिंदगी में क्यों होता है भगवान। मेरी बेस्ट फ्रेंड है, उसे जाके पकड़ो। मेरे 2 कमीने दोस्त हैं, उसे जाके पकड़ो। मेरे साथ ही क्यों होता है ऐसा। मी एंड माई प्रॉब्लम्स। अनन्या नाम है ना मेरा, अनन्या पांडे। वो तो अब आपको आगे व्लॉग में पता चलेगा मैं कहाँ गई कहाँ नहीं। सो टिल देन, पीस। हम कल जाएंगे चोपटा, मेरे बालों को इग्नोर करना प्लीज़। सो कल हम जाएंगे चोपटा, सुबह 6 बजे हम यहाँ से शायद निकल जाने वाले हैं। एंड इस व्लॉग के साथ ही मेरे पिताश्री, पापा हेलो, अच्छा ठीक,
कोई बात नहीं guys, ऐसी मेरे साथ होता रहता है एज माई लाइफ ट्रॉमा। सो ठीक है, हम यहाँ से सुबह 6 बजे निकल जाएंगे एंड वहाँ पहुँच के देखते हैं कितने मज़े आते हैं। स्टे ट्यून, बकवास चलती रहनी चाहिए। गुड बाय। गुड मॉर्निंग गाइस। यहाँ पे हमारा पहला दिन ऋषिकेश में है और हमें बहुत ठंड लग रही है। और मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहती हूँ। मैंने सुबह सुबह उठते यहाँ पे एक चीज़ देखी है। ये आपको पानी लग रहा होगा, लेकिन इन दोनों में पानी नहीं है, दूसरे ग्रह से आई हुई डबल ठंडी बर्फ है गाइस। दूसरे ग्रह से आई हुई डबल ठंडी बर्फ। मैंने अभी अभी मुंह धोया तब मेरे को पता चला और तभी मैंने इस टाइटल का निजात किया। निजात अच्छा इजाद किया। सो हाँ, मिलते हैं हाथ धो के रेडी होके। मैं तो गाइस रोज नहाती हूँ, आज भी नहाऊंगी। चाय भी नहीं मिल रही है यार। हाय, मैं हूँ डोरा। क्या आपको अपनी चाबी दिख रही है? चल अंधी डोरा, डोरा दा अंधी, हम ढूंढ लेंगे अपने आप। पछताओगे। हाँ मैप ही यूज करना पड़ेगा। हाँ, देख लेंगे, तेरे मैप से भी पूछ लेंगे। चल गोलियो। देख के जियो, ट्रक से कट के मत मर जियो। ठीक है। तो गाइस अब हम जाने वाले मर हैं, मत जियो रोड पे। 2 नदियों का संगम देखने जा रहे हैं हम गाइस। हाँ, जा रहा हूँ। ओ, 2 अलग अलग कलर। अब जल्दी चलते हैं, पापा गुस्सा करेंगे। हाँ, देख के ही आ रहा था। वो 2 नदियाँ ऐसे एक साइड से इधर आ रही है, एक साइड से इधर आ रही है। इतना कूल लग रहा था। बना लिया था? हाँ, बना लिया। घुमा के मतलब? हाँ, घुमा कैमरा घूम गया था। बेलेटवा लगाओ, बेलेटवा। एक सेकंड में बेल्ट लगा के वीडियो ऑन करती हूँ। दिल्ली के पोल्यूशन से तो अच्छी है। ठंडा है ना, थोड़ा गर्म पानी डाल। अरे रुको एक सेकंड। जा काम कर अपना, जा उसका कर ले। फर्स्ट बर्फ गाइस, फर्स्ट बर्फ। मतलब हम अपने सही मार्ग पे हैं। ओ भाई, बर्फ मिल गई। मतलब ऊपर और बर्फ मिलने वाली है। चलो चलो, मम्मी ठंडी। मतलब हम अपने सही रास्ते पे हैं, चलते रहो। ओके। ऑसम मौसम ब्रो। भाई बर्फ ही बर्फ, स्नोफॉल हो रही है। ओह भाई, कितने मजे आ रहे हैं। हैशटैग ऑसम मौसम। गाइस आप ये देखो, स्नोफॉल देखो गाइस। आपने तो कभी देखी नहीं होगी। ओ भाई, यहाँ तो ऐसे स्नो गिर रही है एकदम ऐसे बढ़िया। मतलब गाइस, मैं ये कैसे बताऊँ मैं आपको अपनी एक्साइटमेंट गाइस।
मेरी एक्साइटमेंट, मैं ठंड भूल चुकी हूँ। सामने से मौत आ रही है और हम मौत को टक से छू के साइड में, मौत को टक से छू के साइड में। हैशटैग ऑसम मौसम। जब मैं एकदम बढ़िया वाली बर्फ में पहुंच जाऊंगी गाइस, मैं आपको तब मिलती हूँ। अभी मेरे को वीडियो बना सकता था वो। हाँ मौसम मौसम, मैं तो पागल हो गया। यहाँ पे बर्फ क्यों नहीं है? यहाँ पे बर्फ क्यों नहीं है? किसी किसी तरफ होती है पहाड़ के, किसी किसी तरफ नहीं होती है, ऐसा भी हो जाता अच्छा ठीक है गाइस। मैं तो पागल ही हो जाऊंगा। चलो गाइस, जब मैं आपको बर्फ में मिलता हूँ। बाय बाय। मैं आसमानों की ऊंचाइयों पे चारों तरफ कोहरा ही कोहरा। मैं यहाँ शहीद हो गया। अरे वो मेरा मन नहीं कर रहा। आज मैं घर लेके जाऊंगा पर मैं एक और रोल मारे। अच्छा नहीं गाइस, ओ मेरे ग्लव्स जम गए। ओ भाई, मेरी क्रिसमस सेंटा क्लॉज। आज मैं आसमान की ऊंचाइयों पे चारों तरफ कोहरा ही कोहरा, और मैं यहाँ पे BTS की निशानी छोड़ के जाना चाहता। अच्छा अब पूरा लिखते हैं। BTS forever। हाँ बन गई। जान पूछे गिरना चाहते हो? नहीं नहीं, बस जो जी कर रहा था। क्या हो गया, स्कीइंग करके जाना क्या? हाँ स्कूल में मैम बोलते हैं जल्दी जल्दी बेटा मैं डिक्टेट करूंगी, लिख लेना। अब यार मैम धीरे बोलो, यहाँ पे उंगलियां नहीं हिल रही, क्या बात कर। चाय बना लीजिए एक। फालतू डोरा। ये सही है, छोटा सा प्यारा सा स्नोमैन है और ये हमारे पास बर्फ चौक। ये कहाँ लेकर जाएंगे बर्फ इतनी सारी? घर लेके जाएंगे सर जी। नहीं सीरियस सीरियस मोड पे सीरियस। सॉलिड में ले जाओगे लेकिन बना के ले जाओगे। देखिए पता है नहीं, बर्फ चौक ये साला अंदर जाके निकल जाएगा। कोई बात नहीं। मैं लिटरली बोल रहा हूँ, अंदर से सारे कपड़े गंदे हो जाएंगे, उसे निकाल दे अंदर वाली बर्फ। निकाल रहा हूँ।
फिर वो बोलने लगी, मेरा यसू यसू मेरा यसू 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 मेरा यसू यसू। मजे आ गए। रुक जा। और फिर वो बोलने लगी, मेरा यसू यसू मेरा यसू यसू मेरा यसू यसू मेरा यसू यसू मेरा यसू यसू। मेरे ख्याल से तो यहाँ रुकने की भी जरूरत नहीं है, रुकने की जरूरत नहीं यही रुक जा। नहीं, अपन निकल जाते हैं। कल रुक के क्या करेंगे यहाँ पे? बर्फ खाने को ले लिया, अगली जगह जाते साला। मेरा यसू यसू मेरा यसू यसू मेरा यसू यसू मेरा। इसका बैटरी कितनी हो जाए? दिल्ली वाले क्या जाने बर्फ का स्वाद। क्या ये इनका सही है, ट्रैकिंग करते हुए नीचे जा रहे हैं। कहीं नहीं यार, गाइस डर का माहौल है एक्चुअली यहाँ पे ना। वो बहुत ज़्यादा मुसीबत हो गई। बर्फ कुछ ज़्यादा ही आ गई चला नहीं पा रहे थे और एकदम स्पीड दे के ब्रेक मार दी, वो जाके नीचे चली गई सीधे। नीचे गई है गाड़ी। हाँ नहीं नीचे नहीं, मतलब साइड में लग गई। अच्छा अच्छा अच्छा। नीचे चली जाए तो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। अरे आराम आराम से पहुंच जाएंगे गाइस अब पता नहीं कहाँ पे चल रही तो ये देखो, इधर कुआं, इधर बर्फ और इधर गाड़ी। गई तो गए। हाउस द जोश। मेरे हाथ कांप रहे भाई। गाइस आप स्नो देखिए कितनी बढ़िया। अब मैं चेन खरीदूंगा जाके। चेन कौन सी? कौन सी? एक चेन होती है, वो टायर के ऊपर लिपट जाती है। हाँ हाँ ले जाओ साले को कहीं बर्फ में। है। आगे कुआं पीछे खाई। एक सेकंड रुको, कर ले इतना। सीधा यहाँ चोपटा से बर्फ। क्यों पापा? बिल्कुल भाई, चौपटा से ला रहे हैं, बिल्कुल एकदम गाड़ी फ्रेश चला के ला रहे हैं। स्नो में एकदम। हाफ क्लच सीख गए हम। हाँ वहाँ पे पूरी रात अटकने के बाद हम लोग सुबह उठे, ट्राई करी, आ गए। नहीं मैं सूटकेस गीला है। तो गाइस अभी तो यहाँ पे बहुत कम बर्फ है, देखो बिल्कुल बहुत कम। और हमारी गाड़ी में ना वो चेन होती है एक, क्या कहते हैं उसमें चलाने के लिए। क्यों चाहिए चेन? हम तो नहीं लेके जाएंगे वहाँ पे। जो अटकी है गाड़ी, जो फिसली है, नहीं, लेकिन जैसे तैसे आ ही गए। ये टायर में हवा भर रहे हैं। तो कुछ ऐसा रहा हमारा चुप। कितना हो गया यार? अभी तो लो ही दिखा रहा है, लो दिखा रहा है 28 अभी 28 ही आ रहा है। फोकस कैमरे फोकस। ओके
आप घे कर लो पहले। हाँ तो गाइस मेरा सफ़र ऐसे ही चलता रहेगा। मैं मिलती हूँ आपको नीचे। गाइस अभी अभी मैंने देखा यहाँ पे बहुत जोरों जोरों से पत्थर गिरे हैं। पापा कैसे पत्थर गिरे हैं? देखो उधर यार, तुम्हें दिखेंगे उधर, उधर उसको देखो। हाँ बहुत खतरनाक खतरनाक पत्थर गिरे हैं यहाँ पे गाइस। पत्थर ही पत्थर गिरे हैं। हाँ ठीक है, पत्थर गिरे हैं गाइस, पत्थर। यहाँ से लैंडस्लाइड हो रही है एकदम खतरनाक। अरे रुक के क्यों खड़े हैं लेकिन? हैं? ताकि जल्दी से निकाला जा सके गाड़ी का, इसलिए। ज्यादा हो गई क्या एकदम लैंडस्लाइड? लोग कोशिश करते हैं कि जहाँ गिर रहे हैं वहाँ झटपट निकलो, वहाँ रुको नहीं। हाँ वहाँ गिर भी रहे होंगे ना, 2-4 ऐसे होंगे। अच्छा अच्छा, फटाफट निकलते हैं फिर। मेरी लाइफ की फर्स्ट लैंडस्लाइड। हाँ गिर रहे हैं थोड़ा बहुत। ओह, टायर तो नहीं जाएगा? यार नहीं चल। अच्छा अच्छा, इतने बड़े बड़े पत्थर गिरे, इतने बड़े बड़े पत्थर गिरे मैंने देखे अपनी आंखों से। गाइस मैंने अपनी आंखों से देखे, बहुत बड़े बड़े पत्थर गिरे हैं। एडवेंचर हो गया आज। चलो आपको झरना दिखाएंगे बीच में। The झरना, pretty cool, right? हल्की फुल्की बारिश हो रही है, इस वजह से हाथ रखना पड़ रहा है। इतना ही देखने को मिलेगा। पहले सब्सक्राइब करो, फिर पूरा झरना दिखाएंगे। सब्सक्राइब करना पड़ेगा लोगों को। खुद तो आ जाए बाहर। अरे मेरे को आलस आ रहा है। चलो चलते हैं, देखते हैं। हाँ बंजारी मिलते हैं मुरमुरे खाते हुए। हैं? अरे वाह, एक मेरे को भी मिल गया। ये हमारी गाड़ी। पापा नंबर प्लेट को कर देना कहीं पता चले मेरी फैन नहीं, कहीं पता चले मेरी फैन फॉलोइंग यही तक आ जाए। 4 सब्सक्राइबर दी फैन फॉलोइंग। पानी तो लेकिन रुका हुआ है यहाँ पे। ये थोड़ा ओ भाई साहब, चलो पापा। अरे बाप रे, बंदर ने हुडी पहनी है।
ओह माय गॉड, मुरमुरे ये मुरमुरे विशेष हैं कैसे? क्योंकि इन्हें झरने के नीचे खाया जा रहा है। अच्छा, नाइस थिंग। इसमें लिखा है, क्या? इसमें लिखा है अगर इन मुरमुरों को झरने के नीचे खाया जाए तो 4 पैकेट खाने जितना एनर्जी मिलती है। मिलती होगी भाई। ये तो वही वाली बात हो गई, पानी। भूल भुलैया जिसने देखी है उसे पता है। What a fantastic view. एक वहां से रिवर भी आ रही है। Awesome view। अरे वाह, मंदिर। छोटा सा मंदिर है शायद से। चलो, मेरे को अब ठंड लग रही है। पानी पानी। हाँ, ब्लॉग तो करूँ मैं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट पॉइंट पे।